देखन ठीक है था मज़े का सीन है जो 19 रोटी रोटी खाने। अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम बैक ऑल ऑफ यू इन माई ब्रांड न्यू व्लॉग। उम्मीद करता सारे मेरे दोस्त भरा वधिया होवोगे। तो शुरू करते हैं अज का व्लॉग। अज आप चले हैं जी सुबह सुबह बच्चों लैके स्कूल छड्डन, उस तो बाद चलांगे मामू घर, फिर एक घर वेखना तो फिर वापस वही रूटीन होगी अपनी। हाँ जी गैस मामू घर पहुँच गए थे, ठीक है। उन्हें चले हैं जी असी घर वेखन, ठीक है। थानू नाल विजिट कराना मैं। चलो जी शिफ्ट करते हैं कैमरा उधर, बैग पा लीजिए। चलो हाँ जी गाइस घर मैंने लिया जी देख, ठीक है। उधर पेंट वगैरह थोड़ा सा कराने वाला है घर में, मतलब कलर वगैरह उतरा हुआ है बारिशों की वजह से, या पता नहीं क्या सीन है, ठीक है। कलर उधर उतरा हुआ है, पेंट होने वाला है। उसके बाद इधर मैं आ गया हूँ जी, ये फुल चिल माहौल वाला सीन है, ठीक है। इधर बिल्कुल शांति है, मज़े का सीन है, फुल मज़े का। चारों तरफ ग्रीनरी है, ये इधर साथ में नहर है, ठीक है। ये सारी पूरी आगे तक नहर जा रही है, जो 19 SP चौक वाली नहर है, ठीक है। ये कैनाल व्यू वाला पार्क है, ठीक है, जिसे बाबा फरीद पार्क के नाम से भी जाना जाता है। ये जो साथ में आपको दरख्त वगैरह नज़र आ रहे हैं, ये उससे जो आगे मतलब लगे हुए हैं बाबा फरीद पार्क, आपको ये पीछे देखने को मिलेगा, ये इसके थोड़ा सा पीछे करके, और सामने आपको लाल रंग का कुछ दीवार वगैरह नज़र आ रही होगी, तो वो है जी बाबा फरीद पार्क। सो इधर मैं आया हूँ, मैंने कहा चले जी थोड़ा सा चिल माहौल करते हैं, ठीक है। थोड़ा सा मतलब इधर बैठ के ठंडी हवा लेते हैं, ताकि जो है इजीली मतलब बंदा जो भी माइंड में मतलब की चीज़ें हो ना, बंदा उससे रिलैक्स हो जाता है। तो इधर आया हूँ इसीलिए मैं। बाकी मैं कुछ क्लिप्स शूट करूँगा इधर, वो मैं आपको शेयर करूँगा। आपने रेट करने हैं कि कैसी एडिटिंग की है मैंने इन पर। तो फ़िलहाल के लिए मैं शूट करता हूँ थोड़े से क्लिप्स, उसके बाद मैं उनको एडिट करके आपको मैं दिखाता हूँ। और फर्स्ट ऑफ़ ऑल चलते हैं जी, मैंने बाइक में डलवाना है पेट्रोल, तो उधर चलते हैं पेट्रोल पंप पर पेट्रोल डलवाते हैं। उसके बाद फिर घर चलते हैं, ठीक है। उधर चलते हैं, खुरम लोगों को तकरीबन छुट्टी होने वाली होगी, तो फिर उनका वेट करते हैं। उसके बाद हम चलेंगे गांव। जिस कच्चे रास्ते पे मैं खड़ा था इसी रास्ते से हम जाएंगे, क्योंकि ये भी रास्ता भी जो है उधर को ही जाता है। तो इसी रास्ते से चलते हैं, आगे मेन रोड आ जाएगा, उससे आगे हम चले जाएंगे जी पेट्रोल पंप पे। उधर से हम पेट्रोल डलवा के हम वापस निकल जाएंगे घर को। शायद इधर से आए, नहीं तो हम चलेंगे दूसरी साइड से। तो अभी चलते हैं फ़िलहाल के लिए पेट्रोल पंप पे, उसके बाद फिर आगे का देखते हैं क्या बनता है। अभी डलवाता हूँ जी मैं पेट्रोल, क्योंकि मोबाइल में तब यूज़ नहीं करूँगा। वजह उसकी ये है कि मोबाइल से जो मतलब पेट्रोल हम जो डलवा रहे होते तो मोबाइल से आग लगने का ख़तरा होता है, ठीक है। तो हम आग नहीं लगाना चाहते, इसीलिए जो है हम वैसे ही पेट्रोल डलवाते हैं। उसके बाद जो है हम अपने ब्लॉगिंग कंटिन्यू करेंगे। इस कॉलेज के नाल बड़ियां यादां जुड़ियां इन साड़ियां दाऊद कॉलेज पाक। खैर उधर घूम घुमा के वापस घरे आ गए, हुण घरे इंटर होने हैं, तो उस तो बाद देखी जाएगी। फिर दरवाज़ा लॉक करते हैं, दरवाज़ा लॉक होया गया, नॉक किया है, कोई आ जाता तो चलते हैं अंदर, फिर अगे थोड़ा सिचुएशन दसदा मैं। हाँ जी गाइस वापस घरे पहुँचने लगे हैं जी हम, ठीक है। तो रोटी रोटी खाने फिर निकलने बाहर। इन्हों की वजह तो अज मैंने तकरीबन 6 घंटे बहना भी है, सख्त ड्यूटी सी। मदम साहब आज की होया तेरे तुसी की कीता जी? ਅਸੀਂ ਮੱਖੀਆਂ ਮਾਰੀਆਂ खा दिया मैंने ਹਾਂ ਆ ਰਾਤ ਇੱਕ ਜੀ ਜਗਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀਆਂ ਆਈਆਂ मुँह पटो ਹਾਂ दंद मूँह च कौनी जी पक्कियां खा ली खंबा है जी, तुसीं तो कदे वेख्या नहीं होना। मैनू नहीं पता, मैंने फॉलो जी गाइस घर पहुँच गए हैं। सो ये सी अपना अज का व्लॉग, उम्मीद करता थानू वधिया लग्या होगा। अगर वधिया लग्या तो चैनल सबसक्राइब कर दियो, वीडियो लाइक कर दियो, अच्छा जो कमेंट कर दियो। गुड बाय, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।